हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। और आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं हर्ट के डिफरेंट साउंड्स के बारे में कि हर्ट के अंदर कौन कौन से अलग तरीके की, नहीं अलग तो नहीं, लेकिन हमारे हर्ट के अंदर कौन कौन से साउंड, मतलब आपने हर्ट बीट सुनी होगी ना स्टेथोस्कोप से। जो अपन हर्ट बीट सुनते हैं उसके अंदर दो तरीके के साउंड ओरिजिनेट होते हैं, एक होता है लब साउंड, एक होता है डब साउंड। ये जो नॉर्मल साउंड होता है लब और डब साउंड, ये हम क्लास 11-12 के अंदर भी पढ़ लेते हैं। जब हमारा ब्लड वाला जो चैप्टर आता है उसके अंदर हम स्टडी कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको इसके अंदर और कुछ एक्स्ट्रा जो चीज़ बताने वाला हूँ वो ये बताने वाला हूँ कि S1 S2 के अलावा दो और साउंड प्रेजेंट होते हैं। वो प्रेजेंट होते हैं S3 साउंड और S4 साउंड। वो कौन सी कंडीशन होती है कि S3 और S4 साउंड प्रेजेंट होते हैं, और बहुत ज़्यादा डीपली स्टडी करेंगे हम S3 S4 के बारे में, मतलब इतना भी नहीं, लेकिन हाँ हम S3 और S4 के बारे में आने वाली वीडियोस के अंदर स्टडी करेंगे कि कौन से फेज के अंदर कब S3 होता है और कौन से फेज के अंदर कब S4 होता है। ठीक है, मैं नॉर्मल कंडीशन आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला साउंड हमारे हर्ट का वो होता है S1 साउंड। मैंने लास्ट वीडियो के अंदर आप लोगों को बताया था। आप मेरी सारी वीडियोज यदि कनेक्ट करके देखते रहेंगे तो आप लोगों को सारी चीज़ें एक से एक लिंक करके समझ में आने लग जाएंगी। तो मैंने लास्ट वीडियो के अंदर आपको हर्ट के वॉल्स के बारे में बताया था। ठीक है, हर्ट के वॉल, यदि आप लोगों ने वो वीडियो देखा होगा तो आप लोगों को अब समझने में थोड़ी आसानी होगी कि हर्ट के अंदर हमने वॉल्स पढ़े थे, आउटिक माइट्रल ट्राइकस्पिड, सॉरी आउटिक माइट्रल और पल्मनरी एंड अब कौन सा था, सॉरी ट्राइकस्पिड वॉल। ठीक है, ये हमने वॉल्स पढ़े थे। अब हम बात करने वाले हैं हर्ट के साउंड के बारे में। जो हर्ट का सबसे पहला साउंड होता है वो होता है S1 साउंड। ठीक है, अब जो S1 साउंड होता है वो कैसे प्रोड्यूस होता है, मैंने आप लोगों को बताया था कि राइट एट्रिया के अंदर और लेफ्ट एट्रिया के अंदर दो वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। एक वॉल प्रेजेंट होता है जो लेफ्ट एट्रिया के अंदर प्रेजेंट होता है, उस वॉल का नाम होता है माइट्रल या फिर बाइकस्पिड वॉल, और जो उसमें राइट एट्रिया के अंदर प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। लास्ट वीडियो में मैंने ये बात भी बताई थी कि जब कोई वॉल्व अच्छे से खुलता है, मतलब बिना कोई आवाज़ के खुलता है, तो वो बहुत बिल्कुल सही वॉल्व होता है, उसमें किसी भी प्रकार की कोई बीमारी नहीं होती। ठीक है, तो अब हमारा जो वॉल्व है वो बंद होंगे, मतलब जब साउंड आएगा तो वो कैसे आएगा मैं आपको बताता हूँ। When there is a closure of tricuspid and bicuspid valve, there is origination of first sound, means hurt S1 sound। ठीक है, हिंदी के अंदर जब हमारा ट्राइकस्पिड वॉल और मिट्रल वॉल या फिर बाइकस्पिड वॉल जब बंद होंगे तब एक साउंड प्रोड्यूस होगा, वो साउंड होगा S1 साउंड। ठीक है, अब बात करते हैं हम S2 साउंड की कि हमारा S2 साउंड कब प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो S2 साउंड हमारा प्रोड्यूस होगा वही हमारे जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसमें प्रेजेंट होता है एक आर्टिक वॉल्व, और जो राइट वेंट्रिकल होता है उसके अंदर प्रेजेंट होता है एक पल्मनरी वॉल्व। ठीक है, तो वो जो पल्मनरी वॉल्व और जो आर्टिक वॉल्व होते हैं वो जब क्लोज होते हैं, मीन्स when there is a closure of pulmonary and aortic valve, there is production of or origination of second sound which is heard second sound called as S2। ठीक है, तो S1 साउंड प्रोड्यूस होता है जब मिट्रल वॉल और अपना ट्राइकस्पिड वॉल बंद होते हैं, मतलब ट्राइकस्पिड या बाइकस्पिड वॉल बंद होते हैं, और S2 साउंड हमारा ओरिजिनेट होता है जब हमारे आउटिक वॉल्व और पल्मनरी वॉल्व बंद होते हैं। ठीक है, तो आपको S1 और S2 जो नॉर्मल साउंड है उनका तो पता चल गया कि नॉर्मल कंडीशन के अंदर ये कैसे इसका प्रोडक्शन होता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं S3 और S4 के साउंड के लिए। S3 और S4 जो साउंड है उसके अंदर एक कंडीशन है कि S3 साउंड प्रोड्यूस होता है मेनली 35 ईयर तक की जो एज के पीपल होते हैं उन्हीं के अंदर देखने को मिलता है नॉर्मली। ठीक है, और जो 40 ईयर्स के ऊपर, मतलब 40 साल से जो ऊपर के लोग होते हैं उनके अंदर S4 साउंड देखने को मिलता है। ठीक है, अब क्यों होता है, अब मैं आपको थोड़ा बेसिक थोड़ा बता देता हूँ। वैसे ये चीज़ें हम कार्डियक साइकिल के अंदर स्टडी करेंगे। एक वीनस रिटर्न, हमारे जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर वीनस रिटर्न होता है। ठीक है, वीनस रिटर्न मतलब जो हमारे लंग्स होते हैं वहाँ से ब्लड आता है, वहाँ से ब्लड आता है, उसको बोलते हैं, वो होता है वीनस रिटर्न। ठीक है, वीनस ब्लड हमारे एट्रिया के चैम्बर के अंदर आता है, और वो जो एट्रिया के चैम्बर के अंदर आता है वो जब उसका मिट्रल वॉल जब ओपन होता है तो वो डायरेक्टली वेंट्रिकल के अंदर, मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाता है सीधा। पहले क्या होता है, जब एट्रिया बंद होता है तो वो रिजर्वर की तरह काम करता है, लेकिन जब बंद नहीं होता, वो जब खुल जाता है तो वो डायरेक्टली जो ब्लड होता है, मतलब जितना भी ब्लड एट्रिया में होता है पहले तो वो वेंट्रिकल में चला जाता है, फिर उसके बाद डायरेक्टली ब्लड वीनस जो रिटर्न होता है वो सीधा लंग्स से और वेंट्रिकल्स के अंदर जाने लग जाता है। ठीक है, अब इसका क्या रिलेशन है हमारे साउंड से, तो जो S3 का साउंड होता है वो जब प्रोड्यूस होता है जब बहुत फास्ट वीनस रिटर्न आता है।
तो मैंने आपको बताया कि जो वीनस रिटर्न होता है वो वेंट्रिकल्स के अंदर जाता है। तो S3 का जो साउंड होता है वो डिपेंड होता है वॉल्यूम के अंदर। जब वॉल्यूम का ओवरलोड हो जाता है, मतलब वॉल्यूम बहुत ज़्यादा चला जाता है, वीनस रिटर्न का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा जब मूव करता है वेंट्रिकल्स के अंदर, तो प्रोडक्शन होता है S3 साउंड का। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, याद रखना। व्हेन देयर इज वॉल्यूम ओवरलोड, प्रोडक्शन ऑफ S3 साउंड। और जब प्रेशर का ओवरलोड होता है, जब होता है S4 साउंड। ठीक है, जब हाई प्रेशर होगा, मतलब क्या होता है, एक्चुअल जो डेफिनेशन होती है S4 साउंड के लिए वो क्या होती है, देयर इज हाई कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया अगेंस्ट स्टीफन वेंट्रिकल्स, देन देयर इज प्रोडक्शन ऑफ S4 साउंड इन द एल्डरली पीपल। मतलब जो बड़े लोग होते हैं, 40 साल से ऊपर की एज के होते हैं, उनके अंदर प्रोडक्शन होता है। तो आप इसके अंदर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि S3 के अंदर होता है वॉल्यूम ओवरलोड। वॉल्यूम किसका, उसका वीनस रिटर्न का, मतलब वीनस ब्लड का। और जो S4 होता है उसके अंदर होता है प्रेशर ओवरलोड, जब स्टीफन वेंट्रिकल्स के अगेंस्ट एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होता है हाईली। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगों को समझ में आए होंगे कि S1 S2 S3 S4 या S3 S4। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को शायद नई चीज़ सुनने को मिली होगी। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके यदि आपका कोई डाउट हो तो वो क्लेरिफाई करने के लिए कमेंट कीजिएगा। एंड थैंक यू। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो के अंदर कोई अच्छे टॉपिक के साथ।